أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بالقاسم محمد والصلاة والسلام على آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في كتابه المحكم وخطابه المتقن وقوله أحسن بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين صلوات الله حضرات گرامی قدر یہ چونکہ ایک ایصال ثواب کی مجلس ہے عموماً ایسے موقع پر ہم اور آپ زیادہ تر وہ ذکر کرتے ہیں جو منسوب ہوتا ہے موت سے اکثر و بیشتر ذاکرین وائزین اسی آیہ کریمہ کو عنوان کلام قرار دے کر اپنے سلسلہ کلام کو آگے بڑھاتے ہیں جس میں ارشاد گرامی قدرت ہوتا ہے کہ اے یہودیو اگر تم یہ سمجھ بیٹھے ہو کہ تم ہی اللہ کے دوست ہو اور تمہیں ہی اللہ چاہتا ہے تو تمہیں چاہیے کہ تم موت کی تمنا کرو اگر تم نے موت کی تمنا کی تو ہم یہ جان لیں گے کہ تم اپنے دعوائے ولایت میں سچے ہو ان کنتم صادقین اگرچہ تم سچے یہ آیہ کریمہ ہے جو بہت ہی واضح ہے اس کو تھوڑا اوپر کی طرف ٹائٹ کی بس تو یہ آیہ کریمہ ہے جو بہت ہی واضح ہے اور اس میں کوئی ایسی بات بھی نہیں ہے جسے ہم سوچ سکیں یا سمجھ سکیں چونکہ میں یہ جانتا ہوں کہ آپ ہزارہا مجلسیں سن کر اور بارہا مجلسوں میں بیٹھ کر اس بات کا اندازہ لگا چکے ہیں کہ کس آیہ کریمہ سے کس موضوع کو عنوان کلام قرار دیا جا سکتا ہے مثال کے طور پر اگر آدمی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ والی آیت پڑھ رہا ہے تو آپ خود سمجھ جائیں گے کہ ذاکر ہجرت پڑھے گا اگر آدمی انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس کی مجلس پڑھ رہا ہے آیہ تطہیر کو عنوان کلام قرار دے رہا ہے تو آپ سمجھ جائیں گے کہ ذاکر طہارت پر پڑھے گا اگر اسی طریقے سے کوئی آیت جو شجاعت کی ہے تو شجاعت پہ پڑھے گا اگر وہ فمن حاجہ کا فیہ من بعد ما جاءک من العلم پڑھ رہا ہے جو آیہ مباہلہ ہے تو آپ سمجھ جائیں گے کہ بھئی مباہلہ پڑھے گا اسی طریقے سے اگر کسی نے سورہ جمعہ کی یہ آیت پڑھی ہے کہ اے یہودیوں اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ تم اللہ کے دوست ہو اور ولی ہو تو تمہیں چاہیے کہ تم موت کی تمنا کرو اگرچہ سچے ہو تو آپ سمجھ جائیں گے کہ بھئی مولانا موت کے موضوع پہ مجلس پڑھیں گے لیکن میں ذہین اور سامعین اور حسین سامعین سے ایک جملہ کہتا ہوں کہ قرآن مجید کو سمجھنا کوئی معمولی مرحلہ نہیں ہے یہ اور بات ہے کہ قومیں اس وقت قرآن کے پڑھنے پہ تلی ہیں سمجھنے پہ نہیں تلی ہیں کاش جتنا پڑھنے پہ زور تھا اتنا ہی سمجھنے پہ زور یہ بات میں اس لیے کہتا ہوں کہ پڑھنے والے اکثر آتنک وادی بن گئے اور سمجھنے والوں میں ایک بھی آتنک وادی نہیں ہے اس کا مطلب یہ کہ صرف پڑھنے پہ تلے رہنا
ये वो कमज़ोरी है मुसलमान की कि कुरान पढ़ भी रहा है और फ़ायदा भी नहीं मिल रहा है। ऐसा कैसे हो सकता था कि एक आदमी कुरान वाला हो और वो हामिल कुरान होकर गैर इस्लामी हरकतें करें? ये मुमकिन नहीं था। मगर ये उसी वक्त मुमकिन था कि जब लफ्ज़ों का आदि हो जाता है इंसान तो मफहूम से नावाकफियत उसे गरीक़ जलालत कर देती और गुमराही की नज़र हो जाता है वो इंसान जो सिर्फ लफ्ज़ों पे गौर करता रहा, उनके अंदर छुपे हुए राज़ों पे गौर नहीं किया। अफला यतदब्बरून अल-कुरान अम अला कुलूबिन अक़्फ़ालुहा, तुम कुरान में गौर व फ़िक्र क्यों नहीं करते? क्या तुम्हारे दिलों पे ताले पड़े हुए हैं? अक़्फ़ालुहा, क्या तुम्हारे दिलों पे ताले पड़े हुए? इसका सरीही मतलब ये हुआ कि कुरान मजीद की आयात का जहाँ पढ़ना बहुत अच्छा है वहाँ समझना भी बहुत अच्छा। शायद यही वजह थी कि जनाब फ़ातिमा ने जिस मदरसे की बुनियाद डाली उसका इन्हसार कुरान के रटाने पर नहीं रखा, समझाने पर रखा। ज़ाकिर आएगा, ज़ाकिर आने के बाद में तो आप वहाँ क्यों बैठे हैं? भैया आगे आइए, एक सलवात पढ़ें मोहम्मद वाले, आगे आइए। तो ये एक ऐन हकीकत है कि दुनिया में रटाने में मजलिस वो मदरसा नहीं है जो रटाने का मदरसा, बल्कि मजलिस वो मदरसा है जो समझाने का मदरसा। ज़ाकिर मिंबर पे आया, उसने शान नज़ूल पढ़ा, शान नज़ूल पढ़ने के बाद में आयत का तर्जुमा किया, फिर उस पर तबसरा किया। इसका मतलब ये कि जनाब ज़ैनब ने जिस मदरसे की बुनियाद डाली थी उसमें बैठी हुई कौम कुरान मजीद के समझने पर महमूल थी, रटने पर महमूल नहीं थी। मैं एक लफ्ज़ और कहूँगा, अगर जनाब ज़ैनब का मदरसा ना होता तो मज़हब खवास तक पहुँचता, आवाम तक ना पहुँचता। खुम्स और ज़कात के बल पे चलने वाले मदरसे सिर्फ और सिर्फ खवास को कुरान पढ़ाते हैं, अवाम को नहीं। मिसाल के तौर पर अगर मैं ये कहूँ कि एक मदरसे में क्या पूरा गांव है, एक मदरसे में क्या पूरा हिंदुस्तान है? नहीं, एक मदरसे में सिर्फ 300 बच्चे हैं जिन्हें कुरान समझाया जा रहा है, सिर्फ 100 बच्चे हैं जिन्हें कुरान समझाया जा रहा है, सिर्फ 40 बच्चे हैं जिन्हें कुरान समझाया जा रहा है। तो जो इतने हज़ारों करोड़ लोग हैं उन्हें कौन कुरान समझाएगा? जनाब ज़ैनब ने कहा वो मदरसे और हैं जो क्लास के एतबार से लगते हैं, मेरा मदरसा और है जिसमें कोई क्लास ही नहीं होगी, जिस मदरसे में हर नस्ल बैठ जाए उसे मजलिसे हुसैन कहते हैं। हर नस्ल में हर नस्ल, जाहिर सी बात है इंटर में वही बच्चा बैठेगा जो इंटर के लायक है, एमए में वही बच्चा बैठेगा जो एमए के लायक है, ग्रेजुएट में ग्रेजुएशन ही करने वाला बैठेगा। जाहिर सी बात है इंजीनियरिंग कॉलेज में किसी पाँचवीं तक के कॉलेज के लड़के का क्या काम या स्कूल के लड़के का क्या काम? मगर वाह रे ज़ैनब, वो फ़र्क मिटा दिया जो इल्म के गुरूर के लिए था। इल्म के गुरूर के लिए जो फ़र्क था वो जनाब ज़ैनब ने मिटा दिया। तुम मेरे मदरसे में आ जाओ, ये न ख़ास क्लास का मदरसा है न ख़ास अफराद का मदरसा है, ये आम क्लास का मदरसा है, आम अफराद का मदरसा है। जो आ गया वो फ़ायदा उठाएगा और जो नहीं आ सका वो नुकसान पाएगा। आ जाना शर्त है। एक लफ्ज़ सुनिए जो बहुत हसीन है, मेरी ज़बान पे आ गया है, मजलिस हुसैन तक आ जाना शर्त है, पा जाना शर्त नहीं है। आ जाना बहुत है,
अगर आप आ गए तो कुछ ना कुछ आपको मिलेगा, कुछ ना कुछ आपको मिलेगा। क्या मिलेगा मौलाना? सब कुछ मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। ये कभी मत सोचना कि हम मजलिस में आए हैं तो क्या मिलेगा, तुम क्या मांग सकते हो। इसलिए कि ये वो मजलिस है जहां दस्ते तलब थकता है, दस्ते सखावत नहीं थकता। नस्लन बादा नस्लिन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मजालिस ने जो लोगों को दिया है वो आज तक इस कौम से संभाला नहीं गया है। क्या जुमला था ये, संभाला नहीं गया है। मैं एक लफ्ज़ कहकर अपने इस दरवाजे को बंद करूं ताकि आयत की तरफ पलटूं। हमारी शियत को हमारी मालदारी ने नहीं पहचानवाया है, आज़ादारी ने पहचानवाया। हर कौम अपनी मालदारी से पहचानी गई है, हमारी कौम आज़ादारी से पहचानी गई। हम बटोरने पर नहीं पहचाने गए हैं, बांटने पर पहचाने गए। हम वो लोग नहीं हैं जो लूटने वालों में नाम आता हो, हमारा नाम लुटाने वालों में आता है। हम तारीखें ढूंढते हैं किस तारीख में कौन सी देख फालतू बनाएंगे। इसीलिए पहली तारीख की देगें और हैं, आठ तारीख की देगें और हैं। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले। पहली तारीख को जो सिलसिले न्याज शुरू होता है वो तकरीबन कुछ घरों में होता है, लेकिन आठ तारीख तक पहुंचते पहुंचते शियों के हर घर में ये न्याज आ जाती है। और दस दिन में साल भर की ताकत हम लगा देते हैं, दस दिन में साल भर की ताकत हम लगा देते हैं ताकि दुनिया को पता चल जाए कि हमारी पहचान आज़ादारी आज़ादारी। अजीज़ों, मैंने जिस आये करीमा को अपना उन्वाने कलाम करार दिया है वो आये करीमा अगर आप लोगों ने थोड़ी सी भी तवज्जो दे दी तो आज के मिजाज के मुताबिक बहुत अच्छी हो जाएगी। हर जाकिर ने कहा कि यह आयत मौत के मौजू पे है, इसलिए कि इसमें जिक्र है फतमन्नवुल मौत इन कुंतुम सादिकीन। जब मैंने तर्जुमा देखा तो कुरान मजीद में यह नहीं लिखा था कि जो मरे वो ऐसा है, नहीं, उसमें लिखा था जो तमन्नाए मौत करे। इसका मतलब एक मौजू का नाम है मौत और दूसरे मौजू का नाम है तमन्नाए मौत। अब मुझे देखना है कि मेरा मजमा कहाँ तक मेरे मौजू से वाबस्ता होता है। एक मौजू का नाम है मौत और एक मौजू का नाम है तमन्नाए मौत। आप अगर नहीं बेदार हुए तो मौजू पहुंचाने में जाकिर नाकाम हो जाएगा, मुतवज्जे रहिएगा। तमन्नाए मौत में और मौत में फ़र्क यह है कि मौत का मौजू शुरू होता है कब्र के बाद, तमन्नाए मौत का मौजू शुरू होता है कब्र से पहले। यही कुरान मजीद की, यही कुरान मजीद की फसाहत व बलागत है कि कुरान मजीद ने यह नहीं कहा कि तुम मर जाओ, कोठे से कूद के मर जाओ, तार पकड़ के मर जाओ, जहर खा के मर जाओ। खुदकुशी इसलिए भी हराम है कि तुम नेमतों से वाकिफ ही नहीं हो। अगर तुम शुक्र नेमत कर रहे होते तो जिंदगी का शुक्राना यह है कि तुम नमाज पढ़ो, खुदकशी क्यों कर रहे हो। खुदकशी करता ही वो है जो सबसे बड़ा बुजदिल होता है, जो हालात से लड़ना ही नहीं जानता। और अल्लाह ने जिंदगी जिहाद के लिए दी है, अन्नल हयात जिहादुन, हयात और जिंदगी नाम है जोहद मुसलसल का। इसका मतलब ये हुआ कि वो बुजदिल होते हैं जो खुदकशी करते हैं। अल्लाह मरने के लिए नहीं कह रहा फतमन्नवुल मौत, तमन्नाए मौत करो। अगर मुझ जैसा इंसान हो और वाकया आले मोहम्मद का कोई फ़र्द मिल जाए तो मैं उनसे कहूँगा कि अजीब कुरान है, न जीने दे रहा है न मरने दे रहा है।
अरे जिए और मरने की तमन्ना लेकर, जिए और मरने की तमन्ना, कौन है जो मौत की तमन्ना करेगा? अस्पतालों में जा रहे हैं, मौत की तमन्ना नहीं है, जीने की आरजू है। ये जो नब्जें दिखलाई जा रही हैं ये क्यों, ये जो गोलियां खाई जा रही हैं ये क्यों, ये जो कैप्सूल पे कैप्सूल, ये जो शुगर के नाप तोल हो रहे हैं क्यों, ये जो ब्लड प्रेशर के आले जेब में रख के फिर रहे हैं क्यों, ये क्या मरने की तमन्ना है? ये सब जीने की तमन्ना है। तो जब समाज और माशरा जीने की तमन्ना करता है तो कुरान क्यों कहता है कि तुम मरने की तमन्ना करो? कुरान को क्या पढ़ी है कि वो ऐसे में हमसे मरने की तमन्ना कर रहा है कि साहब तुम मरने की तमन्ना करो? क्या तुम नहीं जानते हो? कोई तो वजह होगी जो कुरान ने कहा होगा। आयत को आगे बढ़ाइए, ला यतमन्नोनहु अबदम बिमा कद्दमत ऐदीहिम, तुम कभी भी तमन्ना नहीं कर सकते इसलिए कि तुम्हारे नामे आमाल बिगड़ गए हैं। आपकी दाद अपनी जगह और दाद में सुस्ती अपनी जगह, दाद अपनी जगह, दाद में सुस्ती अपनी जगह, जो मैंने महसूस की। अब अगर मैंने महसूस कर लिए तो मैं उसे खोलूंगा ज़रूर। इसका मतलब दो तबके हैं, कुछ वो हैं जो तमन्नाए मौत करके जिएंगे और कुछ वो हैं जो तमन्नाए मौत नहीं करके जिएंगे। कुरान कहता है तमन्नाए मौत करो अगरचे सच्चे हो, और फिर कहता है कि तुम तमन्ना कर नहीं सकते इसलिए कि तुम्हारे नामे अमाल बिगड़ गए। कदमत ऐदी हिम, जो तुमने आगे माल भेज दिया है वो बहुत बिगड़ा हुआ माल है, इसलिए तुम मरने से डर रहे। मुतवज्जे हैं आप? तो जिसके नाम है अमाल बिगड़े हुए होते हैं यकीनन वो मरने से डरता है कि आगे क्या होगा। तो कुरान में दो नजरिए हो गए, एक वो जो जिएगा मगर मौत को याद करके जिएगा, और एक वो होगा जो जिएगा मगर मौत याद रख के न जिएगा। मैंने कहा कुरान से क्या फायदा है मौत को याद रखकर जीने का? कहा जिन्हें मौत याद नहीं होती वो दूसरों को जीने नहीं देते। जिन्हें मौत याद नहीं रहती है वो दूसरों को जीने नहीं देते, और जिन्हें याद होती है उनका हाल ये होता है, इसका घर मत उजाड़ना हमें मरना है, उसके चांटा मत मारना हमें मरना है, उसका हक मत दबाना हमें मरना है, उसका घर मत लूटना हमें मरना है, उसकी औलाद को ख़त्म मत करना हमें मरना है, उसका माल मत हड़पना हमें मरना है। इसका मतलब यह है कि इंसान को जीवन की आरजू नहीं संवारती है, मौत की तमन्ना निखारती है। अगर जहन्नम का खौफ ना हो तो कोई किसी के घर में आग लगाने से क्यों डरेगा? बहुत अच्छा है भाई, क्या कहना। अगर सजा का यकीन ना हो तो किसी को डाकू बनने से कौन रोकेगा? अगर आदमी को वहां पीटने का यकीन ना हो तो यहाँ किसी को पीटने से कौन डरेगा? ताकत का राज हो जाएगा, मगर ताकत को कुदरत ने झंझोड़ा है। ये कहकर के ताकत सब कुछ नहीं है, कुदरत सब कुछ है। जो जुमला था मेरा आधा हो गया, मैं उसकी तत्बीक करूंगा तो आप अपनी जगह मुहकम हो जाएंगे और मजबूत हो जाएंगे। ताकत सब कुछ नहीं है, कुदरत सब कुछ है। अगर ताकत ही सब कुछ होती तो फील जीत जाते, मगर कुदरत सब कुछ है तो अबाबील जीत गए। इतने बड़े ताकतवर मक्के ने पहली मर्तबा तनुमंद हाथी देखे, इतने इतने बड़े बड़े जानवर मक्के वालों ने देखे ही नहीं थे करीब ने। ऊंट तक तो वो वाकिफ थे, हाथी से वाकिफ नहीं थे वो। अरब में बहुत हाथी का जिक्र आया भी कहाँ है, अरब में बहुत कम हाथी का जिक्र आया, ऊंटों का जिक्र और ऊंटनियों का जिक्र बहुत आया। ऊंटों का जिक्र आया,
कुछ लोग ऊंट की तरह भागते दिखाई दिए, कुछ ऊंटनी पर सवार होके आते दिखाई दिए। अरब में हाथियों का जिक्र बहुत करना, ये तो यमन से लेके आया था, माँ का बादशाह था, तो उसने कहा कि ये जो मिट्टी का काबा बना हुआ है लोग इसी की पूजा करते हैं और लोग इसी का तवाफ करते हैं, क्यों ना मैं भी एक ऐसा घर बनाऊं जिसकी तवाफ लोग करें। तो उसने सोने का बनवाया, जब पब्लिक आई नहीं तो वो गया बोले पहले मिट्टी वाला गिरा लूं। इसका मतलब हमेशा जितने भी बने हुए हुए उन्होंने असली को गिराने की कोशिश की। असली को जब तक मार्केट से नहीं हटाया जाएगा कोई नकली पर यकीन लाएगा ही नहीं, इसलिए पहले असली का घर गिराया, असली का घर जलाया। असली को कत्ल किया, असली को ख़त्म किया ताकि नकली की कदर हो जाए, मगर इसका क्या कीजिए कि वो तख्त पे बैठे रहे और इज्जत नहीं हुई, ये कैद खानों में रहे और मुजरिम नहीं बने। मेरा क्या जुमला, किसी इमाम को किसी कैद खाने में रखकर, मेरा ये जुमला नहीं है ये तारीख है, किसी इमाम को कैद खाने में रखकर हुकूमत मुजरिम न बना सकी। भाई आज भी जो आदमी जेल जा रहा है उसके ऊपर जुर्म तो लगाए जाएंगे ना, मगर कमाल की बात यह हुई कि ये तख्त पे बैठे हुए मुजरिम बन गए और वो कैद खानों में रह के इज्जतदार बन गए, और ऐसे इज्जतदार के इनके दरबार को चूमने कोई नहीं जाता, उनके कैद खानों की जियारत को जाते हैं। तो इसका मतलब यह कि इस दुनिया के अंदर दो तबके थे, एक तबका वो था जो मौत की तमन्ना करता है और एक तबका वो है जो मौत की तमन्ना नहीं करता है। मैं इन हाथियों को भूल ना जाऊं, तो ताकत के सामने कुदरत आई। कुदरत कैसे आई? छोटे छोटे कंकरों में, छोटे छोटे परिंदे, सबसे छोटे परिंदे। क्या अल्लाह बड़ा परिंदा नहीं ला सकता था? क्या तुम परवरदिगार को समझते ही नहीं? अल्लाह जब भी अपने दुश्मन को मारता है जलील पहले करता है। अगर बड़े हाथियों से मार देता, अगर बड़े हाथियों से मार देता तो उसके हाथी और उसके साथी सब ये कह देते कि हमसे बड़ी ताकत आ गई थी, मजबूर हो गए। उसने छोटी सी ताकत से नन्ने नन्ने कंकरों में वो ताकत दे दी जो बड़े बड़े हाथियों में नहीं थी। इसका मतलब ये वो जब चाहे जब छोटे को बड़ा बनाकर पेश कर सकता है। क्या जुमला है ये मेरा, छोटे को बड़ा बना कर सकता। कभी कभी हमारी नजर भी छोटे पर पड़ती है तो हम उसे छोटा समझते हैं, मगर हो सकता है कि बड़ा उसे सबसे बड़ा बना दे। शायद मैं कह नहीं पा रहा हूं इसलिए मैं डायरेक्ट कह रहा हूं। यही वजह थी कि इमाम हुसैन की नजर में वो सबसे बड़ा बहादुर था जिसे सबसे छोटा बना के लाया। सबसे छोटा बना के लाए। वो बहुत बड़ा बहादुर था। अगर बहुत बड़ा बहादुर ना होता तो जो बहादुरों को सुबह से शाम तक भेज रहा था उसे सबसे आखिर में न लाता। खुद हुसैन जानते थे कि बगैर लड़े जो लश्कर को उलट देगा उसे अली असगर कहते हैं। बगैर लड़े जो लश्कर को तहोबाला कर देगा उसी को जनाबे अली असगर कहते हैं। खैर मैं अपने मौजू की तरफ जाऊंगा जल्दी जल्दी और आपको ये एहसास दिलाऊंगा, लेकिन इन हाथियों की एक दास्तान मेरे पास है जो मैं
आप तक पहुंचाना चाहता हूं। जैसे ही मक्के में ये हाथी दाखिल हुए तो कमाल की बात ये हुई कि सारे अपने भेड़ बकरियों को लेके पूरा मक्का खाली, सब बाहर, एक भी नहीं बचा, जो एक भी बचा अपनी भेड़ बकरियों को ले गए, चूंकि उन्हें यकीन थी कि वापस आ जाएंगे। वा, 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 हर भागने वाला रास्ता आने का भी जानता है, कोई एक दिन में आ जाता है, कोई दो दिन में आ जाता है, कोई तीन दिन में पलट के आता है। अलबत्ता तारीख तिबरी जैसी किताब कहती है कि भागने वालों की भागने की तारीख भी है और वापस आने की तारीख भी है। क्या कहना, क्या कहना। ये सारे के सारे भाग गए, और जब भाग गए तो दो आदमी बचे, एक जनाबे अब्दुल मुत्तलिब और एक जनाबे अबू तालिब। ये दोनों बजाय इसके कि अपना घर छोड़ देते, इन्होंने खुदा के घर पे आके डेरा डाल दिया और पुश्त लगाकर खड़े हो गए जनाबे अब्दुल मुत्तलिब। जनाबे अबू तालिब बराबर में खड़े थे और कहा, बाबा जब सब चले गए आप और हम क्यों नहीं गए? का बेटे आते ही तो पता चलेगा फरार कौन है, कर्रार कौन है। आज ही तो पता चलेगा कि फर्रार कौन है, कर्रार कौन है। ये काबे को ढाने आया है, हमसे हमें मारने नहीं आया, उसका मतलब काबे से है। अलबत्ता इतना ज़रूर है कि हमारे पास उतना लश्कर नहीं है कि हम इससे लड़ सकें। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो कम से कम हम अपने माल के लिए उससे हुज्जत तो तमाम कर सकते हैं। चुनाचे ये चले गए अपने ऊँट मांगने के लिए, और उसके तो होश व हवास में भी ये बात नहीं थी कि कोई ऊँट मांगने चला आए। जब ये जा रहे थे तो एक जुमला जनाबे अबू तालिब का है, बाबा हम क्यों जा रहे हैं वहाँ? कि बेटा हम इसलिए जा रहे हैं, हम इसलिए जा रहे हैं कि वो हमारे ऊँट ले गया। कहा, कहीं ऐसा ना हो कि उसका लश्कर हम पे हमला कर दे। कहा, बिल्कुल हमला कर सकता है, लेकिन वो इतना बहादुर नहीं है कि हम पे हमला करे। जो जुमला कहा है तारीख में वो मौजूद है, अभी तो मुतवज्जे रहिएगा। जो जुमला कहा, इतना बहादुर नहीं है कि वो हमला करे। कहा, क्यों? कहा, जब वो मेरे ऊंट ले गया तभी मैं समझ गया कि वो लुटेरा है, बहादुर नहीं है। लुटेरा है। और लुटेरे उतने बहादुर नहीं होते बेटे, ये जताते जरूर हैं लेकिन होते नहीं। जो लुटेरा होता है वो ताकतवर, जो लुटेरा होता है वो ताकतवर नहीं होता, बहादुर नहीं होता। बहादुर कभी लुटेरा नहीं होता। जंगे ओहद का नक्शा पलटता ही नहीं अगर वहां लुटेरे मौजूद न होते। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। माल के चक्कर ही में तो वो दर्रा छोड़ दिया जिस पर रसूल अल्लाह खड़े होकर खड़े करके गए कि चलो अब तो जंग तमाम हो गई, माल माल के चक्कर में आ गए। तो लुटेरे थे, बहादुरी पलटती चली। तो लुटेरे की शक्ल और होती है, बहादुर की शक्ल और। जब ये गए तो उसने जब ये सुना कि अरब का काबे का मुतवल्ली मेरे पास आ रहा है, तो उसने अपने लश्कर वालों से कहा, कोई भी उसका इज्जत ना करे, कोई भी उसका एहतराम ना करे, तुम मेरे आगे खड़े हो जाओ, कोई उसका एहतराम ना करे जब वो यहाँ आए। उन्होंने तय कर लिया और एक तख्त पे खुद बैठ गया, सारे सिपाहियों को बराबर में बिठा दिया गया। जैसे ही जनाब अब्दुल मुत्तलिब अबू तालिब के साथ दाखिल हुए, पहले खुद खड़ा हो गया। जब वो खड़ा हुआ तो लश्कर भी खड़ा हो गया, इसलिए कि जिसके लिए बादशाह खड़ा हुआ उसके लिए रियाया के खड़े होने में क्या ताकी। तो एक आदमी से कान में उसने कहा कि तुम क्यों खड़े हो गए? कहा, हुजूर आप खुद खड़े हो गए। अब वो कहता है उससे कि मैं क्या करूं, इसके चेहरे की अजमत मुझे बैठने ही नहीं दे रही है, इसके चेहरे का विकार मुझे अपनी जगह बैठने नहीं दे रहा, इसके चेहरे की हैबत मुझे अपनी जगह बैठने नहीं दे रही।
जनाब अब्दुल मुत्तलिब बैठे तो वो सोच रहा था कि सिफारिश करेंगे काबे की, लिहाजा जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने उससे कहा कि तुम मेरे ऊँट ले आए हो, मेरे ऊँटों को आज़ाद कर दो। उसके चेहरे का रंग उड़ गया, बोले मैं तो समझ रहा था कि आप काबे के लिए आएंगे और काबे के आप मालिक हैं। तो उन्होंने कहा ना अना रब्बुल इबल वलिल बैते रब्बुन, मैं ऊँटों का रब हूँ और इस घर का रब कोई और है, इस घर का भी एक रब है। जैसे ये कहा तो जनाब अब्दुल मुत्तलिब से मैंने कहा कि हुजूर आप तो मुतवल्ली थे, आपको तो ये सब नहीं कहना चाहिए था। कहा तुम नहीं जानते हो, मुतवल्ली बचाने का नाम है, बेचने का नाम नहीं है। क्या जुमला है ये, जनाबे अब्दुल मुत्तलिब का ये जुमला हर मुतवल्ली को याद कराना चाहिए कि तुम मुहाफिज हो, मालिक नहीं हो। क्या जुमला है ये, तुम मुहाफिज हो, मालिक नहीं हो। ये जो टकों में सौदे कर रहे हो माले इमाम के, तुम्हें मुहाफिज बनाया गया है, मालिक नहीं बनाया। अला इन औलियाहु इल्लल मुत्तकून, तुम्हें यकीन करना चाहिए कि मुतवल्ली उसी को बनाया जा सकता है जो मुत्तकी हो। ये कुरान मजीद की आयत है। अलबत्ता जनाबे अब्दुल मुत्तलिब ने फिर दुआ ऐसे मांगी कि मेरे माबूद मेरी ताकत को अपनी कुदरत में मुनहसिर कर दे, मेरी कमजोरी को तवाना कर दे। तब जनाबे अबू तालिब ने कहा कि बाबा मैं एक बादल देख रहा हूं जो आ रहा है। कहा बेटे वो बादल नहीं है, वो नुसरत इलाही है, वो नुसरत इलाही है। अब दुनिया ने देखा कि छोटे छोटे परिंदे छोटे छोटे कंकर लिए हुए, मैंने उनसे पूछा ये कंकर तुम्हारे क्या करेंगे, कहा कुछ नहीं, हम चूंकि अल्लाह की तरफ से आए हैं उसे कमजोर मत समझना जो अल्लाह की तरफ से। मैंने कहा तुम थोड़े हो, कहा उसे कम मत समझना जो अल्लाह की तरफ से हो। फअरसल अलैहिम, हमें अल्लाह ने भेजा है और अल्लाह के भेजे हुए के दो ही कारनामे होते हैं, एक जब ये कंकर चलेगा तो कातिल के सर पे गिरेगा, किसी के घर पे नहीं गिरेगा, कातिल के सर पे गिरेगा, किसी के घर पे नहीं गिरेगा। इसका मतलब यह है कि अगर सिपाही अल्लाह बनाकर भेजता है तो वो हथियार खता नहीं करता है। हाय हाय, ये वो जुमला है जिसमें मजलिस तमाम है। तो जब कंकर घर देख के चल सकता है तो जुल्फिकार नस्ल देख के चल सकता है। मुमकिन नहीं, इसका मतलब यह हुआ कि इस दुनिया के अंदर दो तबके। एक तबका वो है जो तमन्नाएं मौत करता है और अपनी जिंदगी के हालात को इस तरह निखारता है, चूंकि तुम्हें मरना है इसलिए तुम किसी दूसरे का घर मत उजाओ। आपका हुस्न समात मुझे इसकी तशरीह में कोई रद्दोकद करने के लिए नहीं कह रहा है, मैं डायरेक्ट तशरीह करता हूँ। दो ही तरीके के लोग थे, कुछ को मौत याद थी, कुछ को नहीं थी। जिन्हें याद थी वो और जिन्हें याद थी वो, दोनों में बड़ा फर्क है, दोनों में आज भी बड़ा फर्क है। जिन्हें मौत याद होती है वो छोड़ना जानते हैं और जिन्हें याद नहीं होती वो छीनना जानते हैं।
अब चूंकि आप में खामोशी रही इसलिए मुझे खोल कर किताब आपको दिखलानी पड़ेगी। जिसे मौत याद नहीं थी वो छीन कर तख्त पे बैठ गया, जिसे याद थी वो छोड़ के घर में बैठ गया। वो छोड़ के घर में बैठ गए जिन्हें मौत याद नहीं। देखिए जुमला सुनिए और आज की मजलिस को कामयाब कर लीजिए। जिन्हें मौत याद नहीं थी वो जबर करते रहे, जिन्हें याद थी वो सब्र करते रहे। क्या जुमला है ये। जिन्हें याद थी वो सब्र करते रहे। उन्होंने मैदान में आके कहा, उन्होंने मैदान में आके कहा कि वो जिंदगी मौत, जिल्लत की जिंदगी से इज्जत की मौत बेहतर है। ये एक इरादा था। तो दुनिया में दो तरीके के लोग आए, कुछ वो हैं जो तमन्नाए मौत करके जीते हैं और कुछ वो हैं जो तमन्नाए मौत नहीं करते। मौलाना तमन्नाए मौत का फ़ायदा क्या होगा, मैं डायरेक्ट फ़ायदा आपको बता रहा हूँ और मजलिस अपने आखिरी मनाजिल की तरफ चली जाएगी। कुरान मजीद ने कहा या अय्युहल्लज़ीन हादू इन ज़अमतुम अन्नकुम औलियाउलिल्लाहि मिन दूनी नास फतमन्नवुल मौत इन कुंतुम सादिकीन। तुम मौत की तमन्ना करो अगरचे सच्चे हो। तुम ये समझ रहे हो कि वली हो तो मौत की तमन्ना करो, हम समझ लेंगे कि तुम सच्चे हो। आयत में सिर्फ तीन लफ्ज हैं, बीच में मौत है, इधर विलायत है, इधर सिदाकत है। क्या हसीन समात है खुदा की कसम, क्या हसीन समात है। इधर विलायत है, इधर सिदाकत है। इसका मतलब जो वली होगा वही तमन्नाए मौत करेगा और जो खुदा की नजर में सच्चा होगा वही तमन्नाए मौत करेगा। विलायत, मौत और सिदाकत, ये तीन ही लफ्ज हैं। तो है तो वली हो तो तमन्नाए मौत करे। मौलाना तमन्नाए मौत किस माना में, इस माना में कि आपको हम वक्त मौत याद रहनी चाहिए। अब ये कैसे मुमकिन है, मैं एक लफ्ज कहकर अगर गुजर जाऊं तो मजलिस को इर्तबात दे दूंगा अपने आखिरी मनाजिल की तरफ। इस कायनात के अंदर एक लश्कर तो ऐसा ज़रूर उतरना चाहिए जो धरती पर खड़े होकर सुबह से शाम तक शोर मचाए कि हमें मरना है। अगर ऐसा नहीं हो सका तो कुरान मजीद की ये आयत वो अफराद तलाश करती रहेगी जिन्होंने तमन्नाए मौत की। मुझे नहीं मालूम था कि मुझे करबला वालों में इस तरह तशरीह करनी पड़ेगी। अगर करबला न होती तो पता ही न चलता कि तमन्नाए मौत के खूबर कहां रहते हैं। खुदा का शुक्र है कि आपने उसको पहचान लिया। ये एक ही लश्कर ऐसा मिला जो सुबह से शाम तक यही कहता रहा कि पहले मैं मर जाऊं तो अच्छा है, पहले मैं चला जाऊं तो अच्छा है, पहले मैं शहीद हो जाऊं तो अच्छा है, पहले मैं। ये कौन लोग हैं जो मरने की तमन्ना कर रहे हैं। सारी दुनिया को हमने देखा है वो जीने की तमन्ना करते हैं, अस्पताल में है जीने की तमन्ना, बिस्तरे मर्ग पे हैं जीने की तमन्ना, दुआएं हो रही हैं जीते रहें। ये कौन लोग हैं अजीजों। मैं एक लफ्ज कहकर चुप हो जाऊं तुम बोलते रह जाओगे। इसका मतलब यह है कि करबला में आकर 72 अफराद ने यह बताया कि आवाम के ख्याल और होते हैं, इमाम के लोग और। ये इमाम के अफराद हैं जिन्होंने सुबह से शाम तक क्या किया कि हमें पहले मरना, पहले मरना। हर आदमी की तमन्ना क्या थी, हमें पहले जाना है, यही तमन्ना थी। अगर तमन्ना थी और जिन लोगों ने करबला सुनी है वो और जिन्होंने करबला नहीं सुनी है वो बिल्कुल आमादा हो जाएं। मैं अब्दुल रज्जाक मुकर्रम का एक जुमला आपकी खिदमत आलिया में अर्ज कर रहा हूँ। जिंदगी के आंगन से गुजर कर अस्हाबे बावफा
मौत की वादी में इस तरह उतर गए थे कि मख्तल उन्हें अच्छा लग रहा था महलों से, मख्तल उन्हें अच्छा लग रहा था महलों से। क्या लफ्ज है, हुसैन ने इस कदर सजा दिया था मख्तल को कि कोई आदमी अब जीना ही नहीं चाह रहा था। अरे क्या जुमला है जो रायगा जा रहा है, इमाम हुसैन ने इस कदर सजा दिया था मख्तल को कि अब कोई आदमी जीना ही नहीं चाहता था। अगर तुमने जुमला सुन लिया तो जब तक याद रहेगा जब तक मसरूर रहोगे। कहते हैं कि हुसैन से बड़ा हसीन इस दुनिया में कोई आया ही नहीं था। तुम जुमला सुन लेना और उसके बाद जितनी चाहे मसरूरियत अपने अंदर भर लेना। कहते हैं कि हुसैन से बड़ा हसीन इस दुनिया में आया ही नहीं था। हमने यूसुफ को देखकर उंगलियां काटते तो देखा था, मगर हुसैन को देखकर गर्दनें कटाते करबला ने देखा। यूसुफ को देखकर उंगलियां कटाने का जज्बा अलग है और हुसैन को देखकर गर्दनें कटाने का जज्बा। क्या जुमला था। देखिए आप हजरात का मिजाज यकीनन जो भी है, लेकिन मैं फजाइल में हूं और मैं चाहता हूं कि इन फजाइल को आप महसूसात के करीब से गुजरें, महसूसात के करीब से गुजरें। तमन्नाए मौत तो बहरहाल पीछे रह गया, उसको उतना ज़्यादा उजागर में नहीं कर सका, लेकिन फिर कभी। अभी मैं फ़िलहाल यहाँ रहकर दो चार बातें आपकी खिदमत आलिया में ज़रूर अर्ज़ करना चाहता हूँ ताकि आप महसूस करें कि तमन्नाए मौत को सबसे ज़्यादा किसने उजागर किया। एक लश्कर तो ऐसा मिला आपको जो धरती पर खड़े होकर ये कह रहा था कि पहले मैं मर जाऊँ तो अच्छा है। इसका मतलब तमन्नाए मौत करने वाले कहीं ना कहीं हैं। ये बात मान लीजिए, जहाँ भी तमन्नाए मौत करने वाले होंगे कुरान ये कहेगा यही वली हैं, यही सच्चे हैं। मेरी बात रायगा चली गई। जब भी कोई तुम्हें ऐसा मिल जाए जो तमन्नाए मौत करता हुआ दिखाई दे हक की रजा की खातिर, तो समझ लेना कि वो वली है। कुरान कह रहा है कि तमन्नाए मौत वही करेगा जो वली होगा। अब पता चला कि करबला वालों को सलाम ही इसलिए किया गया था, अस्सलामु अलैकुम या औलिया अल्लाह, ए अल्लाह के वलियो तुम पे मेरा सलाम। एक मासूम ने ये सलाम किया, मैं एक लफ्ज ना कहूं जहां मजलिस बने। उसने वली कहा जो अल्लाह का वली था। अल्लाह के वलियो तुम पे मेरा सलाम। ये छठे इमाम का जुमला है ना, अस्सलामु अलैकुम या औलिया अल्लाह, ऐ अल्लाह के वलियो तुम पे मेरा सलाम। इसको यहीं रखिए। मैं जो बात कहने जा रहा था अब्दुल रज़ाक मुकर्रम की, वो बड़ी गजब है। वो कहते हैं कि अस्हाबे हुसैन, अंसारे हुसैन दो चीजों में सबसे आगे जा रहे थे। एक तो जिंदगी के आंगन में अब कोई चीज रह ही नहीं गई थी जहां अस्हाबे हुसैन को पीछे मुड़ने की भी जरूरत हो। वो इतना आगे निकल गए थे कि मां सिवा मख्तल के अब उन्हें कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, और वो मख्तल में जिंदगी ढूंढ रहे थे आखिरत तक की। मख्तल में आखिरत तक की जिंदगी ढूंढ रहे थे अस्हाबे बापा। उन्हें जिंदगी से कोई प्यार ही नहीं रहा था, उन्हें जिंदगी से कोई प्यार ही नहीं रहा था। वो बिल्कुल आखिर में उतर गए थे। यही वजह है कि मौत को देखकर सबके चेहरे मुरझा जाते हैं। करबला में सबके चेहरे खिल रहे थे। सबके चेहरे खिल रहे थे। अब जो जुमला लिखा है, मैं समझता हूं कि ये पहला मुसन्निफ है जिसने तीन किताबें वो लिखी हैं कि जो उनकी बख्शिश के लिए काफ़ी है। एक अली अकबर, एक हज़रत अब्बास और एक जनाबे ज़ैनब। ये तीन किताबें उस शख्स ने लिखी हैं। अब डिटेल का वक्त तो नहीं है जो उनके मैं मुकदमात का बयान करूं, लेकिन एक लफ्ज़ जो मुझे बहुत पसंद आया हज़रत अब्बास की किताब के मुकदमे में, कहते हैं कि हज़रत अब्बास शजात से आगे निकल गए थे खेमों के बाहर आते ही। ये उनका तरीक़ा है, ये उनका तरीक़ा है।
कहते हैं कि शजाअत से आगे जा रहे थे अब्बास, ये वजह है कि अब्बास को शजाअत से नहीं नापा जा सकता, इताअत से नापा जा सकता। अब्बास को शजाअत से नहीं नापा जा सकता, इमामत से नापा जा सकता। और अब्बास दो सिफतें रखते थे, आप जितना चाहें उतना खुश हो जाइएगा, अब्बास दो सिफतें रखते थे, अलमदारी शजाअत की दलील है, वफादारी इताअत की दलील है। अलमदारी शजाअत की दलील है, वफादारी इताअत की दलील है। शजाअत से आगे निकल आए अब्बास, का ये कैसे, का शजा को जरूरत होती है तलवार की। क्या क्या बहादुर को जरूरत होती है तलवार की, और जब हजरत अब्बास मैदान के लिए निकले तो तलवार नहीं थी, ताकि दुनिया को अंदाज हो जाए कि मैं शजाअत से आगे जा रहा हूं, पीछे नहीं जा रहा हूं। ये एक जुमला हो गया। अब वो जुमला जो हर शिया की रगो पे में पेवस्त होना चाहिए, वो जुमला, उन्होंने कहा कि तलवार नहीं थी। अली का लाडला जब मैदान में आया तो सबसे कम रिवायत जो मिलती है वो 800 आदमियों की है जो दहशत से नहर में कूद के मर गए। ये सबसे कम रिवायत मिलती है 800 की, और 80 आदमियों की रिवायत वो है जो हजरत अब्बास ने बाजू कटने के बाद ठोकरों से उछाल कर मारे। ये सबने लिखा है, 80 वाली रिवायत सबने लिखी है, 800 वाली रिवायत सिर्फ मकातिल में लिखी है कि जब रन में आकर ये सुना लोगों ने कि अब्बास आ गए तो कुछ लोग नहर में कूद गए और नहर में कूद के डूब के मर गए। अब्दुल रज्जाक मुकर्रम का जुमला लिखिए और कहते हैं कि उसकी शजाअत का कौन अंदाजा करेगा, जितने करबला में लोग थे सब बहादुर थे। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि मैं कितनी मेहनत कर रहा हूं, जितने करबला में थे सब बहादुर थे, लेकिन सबके सब ने, एक ने भी, मुझे बताइएगा किसी ने इमाम हुसैन से यह इजाजत मांगी कि हमें मारने की इजाजत दे दीजिए। जितने करबला में आए सबने क्या इजाजत मांगी, हमें मरने की इजाजत दे दीजिए। मैंने मजलिस को खत्म कर दिया, तमन्नाए मौत का मौजू आसमान पे पहुंच जाता है जब हर मुजाहिद ये कहता है कि हमें मरने की इजाजत दीजिए, मारने की नहीं। अब अब्दुल रज्जाक मुकर्रम लिखते हैं कि अब्बास मरने की इजाजत लाए थे जब ये हाल था, अगर कहीं मारने की इजाजत लाते। आठ सौ आदमी नहर में डूब के जब मर गए, या एक दूसरे की कमंदों में आ गए, या एक दूसरे के फंदों में आ गए। मीर अनीस लिखते हैं कि 7 सफे बांधी गई थी आसपास, तगाजिया ने जंग ना हो जाए बेहवास। 7 सफे, उन 7 सफों का हाल ये था कि पहली में तलवार वाले, दूसरी में नेजे वाले, तीसरी में भाले वाले, चौथे में कमंदे वाले। तो कमंदों वालों ने जब सुना कि हजरत अब्बास आ गए तो उन्होंने अपने आगे ही वालों को गिरफ्तार कर लिया। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले, एक और सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। एक शेर मुझे याद आ रहा है, पूरा तो याद नहीं आ रहा है, पूरा मैं कभी पढ़ता भी नहीं हूँ, लेकिन उनकी शजाअत का जिक्र करते हुए मीर अनीस या मिर्ज़ा दबीर ने एक जगह कहा है कि हम हैं दफ्तरे मर्दानगी में फ़र्द, हम हैं दफ्तरे मर्दानगी में फ़र्द, देखे अगर जलाल तो हो आफ्ताब जर्द। क्या याद आ गया खुदा की, देखे अगर जलाल तो हो आफ्ताब जर्द। क्या कहने, क्या
ये पांव क्या हटेंगे जगह से दमे नबर। अमा अगला मिश्रा सुनिए, आसमान है। ये पांव क्या हटेंगे जगह से दमे नबर, पीछे नहीं हटी कभी अपने कदम की गर्द। क्या जुमला है खुदा की कसम, पीछे नहीं हटी कभी अपने कदम की गर्द। बैठ सुने, क्या दखल अब यहां से अगर रुकने दी ही ले, क्या दखल अब यहां से अगर रुकने दी ही ले, घर जलजला भी आए ना इतनी जमी हिले। घर जलजला भी आए, इसका सरीह मतलब ये हुआ कि शजाअत, बहादुरी इन सब के सामने इस कदर मौजूद थी कि ये तमन्नाए मौत को उजागर कर रहा है। बस यानी इस जायसी जो हैं ये एक पैगाम भी हैं इस हिंदुस्तान में, और इनका एक पैगाम ये चल रहा है कि ये हर जगह ये कोशिश करते हैं कि आप मर्जईयत का एहतराम कीजिए, और मर्जईयत को पामाल करने वाले कुछ और नहीं हैं, वो भी हैं जो दोस्ताने मर्जईयत है। दोस्ताने मर्जईयत। मैं कभी कभी कहता हूँ कि भाई ये कौम तो वो है जिसने सजे हुए दुलदुल की जियारत कर ली, ये मौलवी का एहतराम क्यों नहीं करेगी। मगर तुम सर झुका के दाल खाने वाले बनो तो सही ना। ये तो घरों से दुलदुल की जियारत करने के लिए निकल आती है, जिस पर हुसैन की चादर पड़ी है मौलवी तो फिर भी लिबासे रसूल पहने बैठा है। मौलवी तो फिर भी लिबास रसूल पहना बैठा है। लेकिन हाँ, मैं इतना ज़रूर कहता हूँ अपनी आवाम की तरफ से, मौलवियों से भी, कि भाई तुम मौलवी बनो, मौला मत बनो। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले। इस सूरत हाल को मलहूज़ खातिर रखते हुए अब मैं आपसे बयान करता हूँ कि क्या मर्तबा होगा। इमाम हुसैन ने दो काम किए करबला में, बड़ा तवज्जो से सुनेंगे तो बड़ा लुत्फ आएगा। दो काम किए, एक चिराग गुल करके कुछ लोगों से कहा चले जाओ, और एक खत लिख के कुछ लोगों से कहा चले आओ। अरे बात ही खत्म हो गई। चिराग गुल करके कुछ लोगों से कहा चले जाओ, और खत लिख के एक साहब से कहा चले आओ। यही है, अगर यही है तो दोनों का जुमला सुन लीजिए जो बड़ा पुरलुत्फ होना चाहिए। शजाअत से कहा चले जाओ, फुकाहत से कहा चले आओ। यही है भाई, इसमें तो कोई शक नहीं। इसका मतलब यह कि शजाअत की जगह फुकाहत नहीं ले सकती, और फुकाहत की जगह शजाअत नहीं ले सकती। अब एक सबसे बड़ा एतराज है उनका, जो आयतुल्लाह को बिल्कुल नहीं मानते, जो आयतुल्लाह हजरात को बिल्कुल नहीं मानते, उनका एतराज यह है कि आजादारी में आयतुल्लाह की क्या जरूरत। तो मैं कहता हूं कि करबला में आयतुल्लाह की क्या जरूरत। क्या लिखा था इमाम हुसैन ने, मिनल हुसैन इल रजुल फकी। ये खत हुसैन की तरफ से है उस आदमी की तरफ जो फकी है। तो जब फकी के हुसैन ने बगैर फकी के हुसैन ने करबला नहीं बनाई, हाय हाय
तो तुम यार रजादारी कहाँ से कर रहे हो? तुम उसे अपने नौहों में बर्दाश्त करने को तैयार नहीं हो और हुसैन उसे अपनी करबला बुला रहे। हुसैन ये करबला का मामला है, आप फकीह को क्यों बुला रहे हैं? बहादुर को बुलाइए। हबीब बहादुर भी तो हैं, आपको ये लिखना चाहिए था इलाल रजुली शजा, बहादुर आदमी को बुला रहे हो। मगर पूरे कूफे में से खत लिखा तो उसे लिखा जो आयतुल्ला था, उसे लिखा खत और किसी को लिखा ही नहीं। हे मेरे मौला, इनका क्या तर्जुमा है और उनका क्या तर्जुमा है? का तुम नहीं जानते हो कयामत तक के गैर मुकल्लदीन का जवाब इसी में है कि अगर हम तरजीह नहीं देंगे ऐसे लोगों को तो कौन तरजीह देगा। मैंने हबीब को बुलाकर बताया है दीन का लाने वाला कौन है, दीन का समझाने वाला। अरे क्या जुमला है ये खुदा के कसम। दीन के लाने वाले ने किसे बुलाया? दीन के समझाने वाले को, जनाबे हबीब इब्ने मजाहिर, जनाबे हबीब इब्ने मजाहिर फकीह आले मोहम्मद कहलाते थे। आले मोहम्मद की जो फिक्र थी, जो दीनियात थी, उसे कूफे में आम किया करते थे। ये मौलिम भी थे, मौलिम कूफा भी थे और मुश्तहिद भी थे, वहाँ फतवे दिया करते थे आले मोहम्मद की तरफ से। उन्हें खत लिखा कि तुम करबला आओ ताकि कयामत तक की आज़ादारी को सुकून मिले। और वो कभी भी किसी भी फकीह रजुल रजुल फकीह की बेइज्जती ना करे। और ये सोचे कि मेरी निगाहों में कितनी इज्जत है फकीह की जिसे मैं खत भेज कर बुला रहा हूँ। मुतवज्जे रहिएगा। अब मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं शजाअत की और इसकी तारीफ दोनों के साथ मिलाकर करूँ, लिहाजा आप उस लफ्ज़ को वहीं रहने दीजिए, मैं इसी लफ्ज़ पे आ रहा हूँ। जैसे ही जनाबे हबीब इब्ने मजाहिर को ये खत मिला तो हबीब ने उसे चूमा। मैंने कहा आप चूम क्यों रहे हैं, खत तो बहुत सालों के पास में, आप क्यों चूम रहे हैं? का चूम ही इसलिए रहा हूं कि कयामत तक को ये फतवा भी सादिर हो जाए कि जो इमाम से मिले वो चूमने के काबिल है। जो चीज इमाम की तरफ मंसूब हो वो चूमने के काबिल। ये खत मिनल हुसैन है, हुसैन की तरफ से आया, क्योंकि हुसैन की तरफ से आया। फिर कासिद के हाथों को भी चूमा, कासिद के हाथों को भी चूमा, ये तारीख है। तो मैंने कहा कासिद के हाथों को क्यों चूम रहे हैं? कहिए ये वहां से आ रहा है जहां से इमाम है, ये करबला से आया है। इसका मतलब ये है कि जायर का एहतराम ये है कि उसके हाथों को चूमो, वो करबला से आ रहा है। मेरा उनवान जियारत नहीं है, वरना इस वक्त मैं आपको बताता कि करबला के जाहिर का पहला दर्जा यह है कि उसे घर तक फरिश्ते पहुंचाने आते हैं। पहला दर्जा जाहिर का यह है कि उसे घर तक फरिश्ते पहुंचाने आते हैं। और दूसरा दर्जा यह है कि जब तक वो जियारत करता रहता है उसके बच्चों की हिफाजत फरिश्ते करते हैं। ये सब मैंने एक किताब लिखी है अनवारे जियारत, उसमें सारी बातें लिखी हैं। लेकिन चलिए छोड़िए, मैं जो बात कहने जा रहा था वो सुनिए। तो क्या कह के बुलाया? रजुले फकी, रजुले बहादुर नहीं। जैसे ही उन्हें खत मिला उन्होंने अपने घर में गए, और घर पे जाने के बाद में उन्होंने अपनी जोजा को, अपनी अहलिया को, अपनी बीवी को, अपनी शरीक हयात को वो खत दिया और देख के कहा कि हुसैन ने बुलाया, मैं सोच रहा हूँ तुम्हारा क्या होगा। जैसे ही ये जुमला कहा तो उन्होंने फौरन कहा कि हबीब तुम घर बैठो, मैं नुसरत हुसैन को जाऊंगी। अजी तो जुमला सुनिए, खुदा की कसम मैं ये कह रहा हूं कि अगर मैं पूरी मजलिस को समेट देता तो इससे उम्दा जुमला नहीं हो पाता। मैंने कहा आप ये क्यों कर रहे हैं कि खत उन्हें दिखला रहे? कहा तुम नहीं जानते हो, वो फकीह ही नहीं है जो हालात पे नजर ना रखे। वो क्या फकीह है जो हालात को जानता हो, मर्दों की नीयत क्या है, औरतों की नीयत क्या है? आपने सुन लिया और बड़े हुस्न से सुना, आपने सुना और बड़े हुस्न से सुना। आखिरी जुमला सुनिए साहब इसका और फिर उसके बाद मसाइब पढ़ूंगा।
अब बाज़ार गए और बाज़ार जाने के बाद में हालांकि पहरे थे, माशाल्लाह लगी हुई थी, लेकिन उसके बावजूद भी जाके खिजाब ख़रीदा, दाढ़ी को काला किया, कमर का पटका ख़रीदा, भवों को पट्टी से बांधा। मैंने कहा कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, ऐसा क्यों कर रहे हैं? कहा तू नहीं जानता है, किसी भी फकीह के लिए ये ज़रूरी है कि हालात के मद्देनज़र अपने आप को तैयार रखे। काश मेरी ये बात आप तक पहुंच गई होती। हालात के मद्देनज़र तैयार रखे। मैंने कहा कल तक भी तो आप थे, कहा था, लेकिन कल तक मसना था मसनत का, आज मसला है मैदान का। कल की जो तैयारी थी मैं कल के लिए तैयार था, आज की जो तैयारी है मैं आज के लिए तैयार हूं। कल मैं मसनत पे बैठा था ताकि कोई मुझे जाहिल ना समझे, आज मैदान में जाऊंगा ताकि कोई मुझे बुढ़ा ना समझे। मैंने डायरेक्ट कह दिया भाई, खिजाब लगाया, भवें चढ़ाई, पटका बांधा, जवान की तरह घर से निकले। ये कहते हैं कि हबीब की जवानी पलट आई, ये लफ्ज़ इसीलिए तो कहे जाते हैं। अब मेरा लफ्ज़ सुनिएगा। मैंने कहा हबीब हमारे लिए क्या पैगाम है? कहा कयामत तक एक पैगाम सुन ले, किसी भी फकीह को बुज़दिल न समझना। आखिरी लफ्ज है, आखिरी लफ्ज है, जितनी ताकत हो लगा देना। आखिरी लफ्ज है, किसी भी फकीह को बुज़दिल न समझना, वो कभी भी मैदान में आ सकता है, वो कभी भी मैदान में आ सकता है। जब तक मसनद में बैठा है आयतुल्ला है, जिस दिन मैदान में उतरा नसरुल्ला है। जब मैदान में आ जाए यही नसरुल्ला बन जाए। नसरुल्ला यानी अल्लाह की मदद। आप यकीन माने, यकीन माने कि इस कायनात के अंदर अब जब करबला आ गए तो दो मंज़र आपकी निगाहों में हैं, मैं उसमें क्या कहूँगा। एक मंज़र हुसैन का है कि उन्होंने कहा रजुल फ़कीह है हबीब, और जब छठे इमाम इसी करबला में आए तो एक लफ्ज़ कहा अस्सलामु अलैकुम या औलिया अल्लाह। इसका मतलब यह है कि हुसैन ने जिसे फ़कीह कहा था इमाम ने उसी को वली कहा। दोनों को जोड़ो तो वली फकीह बन जाएगा। आए हाय, क्या जुमला है ये, क्या दलील है सरकार, वाह वाह वाह। दोनों को जोड़ो तो वली फकीह बनेगा। इसका मतलब यह है कि जो कूफियों से निकलकर हुसैन तक आ जाए वही वली फकीह है। वली फकीह, करबला वली फकीह बनाती है। वली फकीह मोतमद है करबला का, एतमाद किया है वली फकीह पर करबला ने, इसीलिए मासूमीन सनद देते चले गए और लफ्ज़ों को अलग अलग रख दिया ताकि कल इल्म व अक्ल उन्हें तलाश कर ले और एक ही शख्स को एक ही वक्त में अलग अलग वक्तों में वली भी कहा गया फकीह भी कहा गया। और ये मासूम ने कहा ताकि कोई इस लफ्ज़ का मजाक ना उड़ाए। अगर तुमने किसी भी वली फकीह को मजाक बना लिया तो सबसे पहले हज़रत हबीब इब्न मज़ाहिर का मजाक बनाना पड़ेगा, इसलिए कि मौला ने इन्हें वली भी कहा है और मौला ही ने इन्हें फकीह भी कहा। तो जिस कदर ताकतें करबला के अंदर मौजूद थीं, जिस कदर हिम्मतें करबला के अंदर मौजूद थीं, उसी कदर इल्म भी मौजूद था। सब लोग वली। ज़रा सोचिएगा, करबला कितने हसीन पैकर का नाम था जिसने जुहैर को वली बना दिया, सईद को वली बना दिया। ये नाम मेरी ज़बान से निकलता है तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरी रूह में उतर गया। सईद, वो शख्स जिसने इमाम हुसैन का दामन पकड़ा और पकड़ के एक जुमला कहा, मौला मैं चाहता हूँ कि जुहर की नमाज़ आपके पीछे हो जाए। ये अव्वल वक्त नमाज ज़ुहर है। इमाम हुसैन ने सीने से लगाया और सीने से लगा के कहा, खुदा तुझे नमाज गुजारूंगा, सफ़े बांधी जाए। अजीजो, मैं तुम्हें करबला सुनाते हुए एक जुमला कहूँ तो कम नहीं होगा। इमाम हुसैन की करबला में तीन दफ़ा नमाज हुई और तीनों दफ़ा की नमाज में हमला हुआ।
पहली नमाज सुबह की हुई जिसमें 52 आदमी मारे गए, दूसरी नमाज जोहर की हुई जिसमें तकरीबन 17 या 18 आदमी ख़त्म हो, उसके बाद असल की नमाज तक खातिमा बिलखैर था, आखिरी सजदा वो था जो इमाम हुसैन ने किया। करबला में सबसे ज़्यादा जुल्म व सितम नमाजियों पर हुआ है। ये एक अजीब व गरीब बात है कि जनाब सईद ने कहा मौला ये अव्वल वक्त नमाज ज़ुहर है, इमाम हुसैन ने कहा सफ़े बांधी जाए। अजीज़ों में जब भी ये मसाइल पढ़ता हूँ एक जुमला ज़रूर कहता हूँ, रिवायत बताती है कि इमाम हुसैन खाक पर बैठे तयम्मुम कर रहे थे कि असहाब की चीखें निकल गई। इमाम हुसैन ने मुड़ के देखा और पूछा क्या बात, तुम लोग रो क्यों रहे हैं? कहा मौला हम रो इस बात पे रहे हैं कि साथी कौसर का लाल खाक से तयम्मुम कर रहा है, इस बात पे हम गिरिया कर रहे हैं, इस बात पे हम रो रहे हैं कि साथी कौसर का लाल खाक से तयम्मुम कर रहा। इमाम हुसैन मुसल्ले की तरफ पढ़े, पीछे की तरफ सफ़े बंध गई, जैसे ही सफ़े बंधी वैसे ही जुहैर आगे बढ़े और जुहैर ने हाथों को जोड़ के कहा मौला 4000 तीर हैं जो हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। ये जुमला नहीं है, ये आसमान है, अगर कोई भी तीर आपकी पेशानी पे लगा तो महशर में हम रसूल को मुंह दिखाने के लिए, आप हमें इजाज़त दीजिए कि हम आपकी हिफाजत करें, आप अल्लाह की इबादत करें। का जुहैर जैसी तुम्हारी मर्जी। जनाब सईद और जनाब जुहैर दोनों के दोनों आगे खड़े हो गए और बीच रास्ते में जुहैर तो उन लोगों को पीछे हटाने के लिए चले गए मगर सईद इमाम हुसैन को बचाने में लगे। रिवायत ये बताती है कि सईद की तरफ 4000 तीरों में से जितने भी तीर थे वो बरस रहे थे मगर सईद ने कोई तीर हुसैन को ना लगा, जितने तीर आ रहे थे सईद उन्हें हाथों पर रोक सीने पर रोकते थे। अजीजों मैं जो लफ्ज कहूंगा उसके बाद किसी मसाइब की गुंजाइश नहीं रही। जब ये देखा कि हाथों से और सीने से तीर नहीं रुक रहे हैं तो सईद ने चेहरे से अपने तीरों को रोका। सईद ने चेहरे से तीरों को रोका। आखिर एक शख्स था, एक शख्स और हजारों तीर थे जो सईद की तरफ हमला कर रहे थे। सईद अहले बैत के किसी भी फर्द को तीर न लग जाए बिजली की तरह कौंध रहे थे। रिवायत ये बताती है कि एक मर्तबा जब तीर ज़्यादा लग गए, खून ज़्यादा रिसने लगा, खून रिसने लगा तो प्यास लगने लगी, प्यास लगी तो जलती हुई रेती ने दम को आखिरी मंजिल तक पहुँचा दिया। नतीजा ये हुआ कि सईद ने एक मर्तबा थर्राते हुए हाथों को उठाया और उठा के का बारे इलाहा इतनी फुर्सत दे दे कि तेरे नबी का नवासा नमाज तमाम कर दे। अजीजों जैसे सईद की दुआ कबूल हो गई इधर इमाम हुसैन ने कहा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, इधर सईद ने जमीन पे गिर के कहा अस्सलाम वालेका या अबा अब्दुल्लाह। यकीनन अजीजो मजलिस तमाम हो गई, आपने गिरिया किया, मरहूम को माले मजलिस हासिल हुआ, हम और आप इमाम ज़माना के हवाले हैं मगर रिवायत तमाम नहीं हुई। एक मर्तबा इमाम उठे, उठने के बाद सईद के सर को अपने जानों पर रखा, जल्दी जल्दी तीरों को खींचा, आंखों पर हाथ हाथ रखा और आंखों पर हाथ रख के कहा सईद क्या मुझे देख सकते? कहा मौला मैं आपकी ज़ियारत कर रहा हूँ। का सईद कुछ कहना चाहते हो? का आपसे नहीं कहना चाहता, किसी सहाबी से कहना चाहता हूं। बस जैसे ही एक सहाबी ने कान को अपने सईद के होंठों पे लाकर रखा तो एक मर्तबा सईद कह रहे थे कि मेरे मौला की हिफाजत। मौला की हिफाजत करना।
एक मरतबा मौलाना का सईद क्या चाहते हो, कुछ हमसे बयान करो सईद, हमसे बयान करो क्या चाहते हो। कहा मौला बस प्यास बहुत लगी। का सईद अनकरीब खुदा तुझे कौसर से सैराब करेगा। इतना लफ्ज निकलना था मुंह से कि सईद ने पैरों को सुकेलना शुरू कर दिया। का सईद क्या बात है, तुम पैर क्यों सुकेल रहे। का मौला कुछ पांच अफराद है नूरानी जो हाथों में जाम लिए खड़े और मुझसे ये कह रहे हैं आओ सईद हम तुम्हें सैराब करेंगे, हम तुम्हें सैराब करेंगे। का सईद पहले कौन है। का पहले कोई बुजुर्ग शख्सियत है। का सलाम करो मेरा नाना तेरी पेशवाई। उस एक मरतबा रावी कहता है कि जनाब इमाम हुसैन ने कहा सईद कौन है। कहा उनकी बराबर में कोई और खड़े हैं। कहा तेरा मौला अली अलैहिस्सलाम। बस एक मरतबा सईद कहते हैं कोई हसन है कोई सब्ज कबा है। कहा मेरा भाई हसन है। कहा मौला उनकी बराबर में एक नकाब पोश मौजबा है। कहा सईद आंखें बंद कर ले। अरे मेरी माँ फातिमा जहरा तेरी पेशवाई को आई है। ए सईद खुदा तुझे जन्नत में सैराब करे। سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ إِلَٰهِي بِحَقِّ الزَّهْرَا وَأَبِيهَا وَوَالِهَا وَبَنِيهَا۔ پروردگار عالم جو حاضر مجلس ہیں ان کے عقدۂ مشکل کو حل کر دے۔ میرے معبود ہماری مرادوں کو بر لانا۔ اس مجلس کا جو ثواب تو نے معین کیا ہے اس کو مرحوم کی روح کے لیے تسکین کا سبب قرار دیتے ہیں۔ امام زبانہ کے ظہور میں تاجیل فرمانا۔ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر طاہر رضا ابن جعفر رضا کی روح کو سلام۔